ये ऑल्टो है, 2018 की मॉडल है। इस गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा है, गाड़ी चलते चलते ठोकर पर बंद हो जा रही है। गाड़ी में इंजन में बहुत हैंकिंग है और मिसिंग है। इसको हम देखते हैं, फॉल्ट को डायग्नोस किए हैं कि इसको थ्रॉटल बॉडी में इतना माटी आ गया है, इतना माटी आ गया है। इसके लिए पूरा ये सब हो रहा है, पूरा माटी आ गया है। इलेक्ट्रॉनिक थ्रॉटल बॉडी है, इसको हम सर्विस करते हैं। इसमें ये अपना मिसिंग वसिंग होता है, ये सब फॉल्ट क्लियर हो जाता है। और साथ में अपने स्पार्क प्लग है, इसको तीनों नया डाल देते हैं। अपने गाड़ी में पिकअप का इशू हो या मिसिंग का हो, ये अपना स्पार्क प्लग कितना मस्त काम किया है, पूरा साफ़ हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में हम डालते हैं सर्विस करके। Moments later. अपना फाइनली अपना सर्विस हो गया है। अब इसको फिटिंग करते हैं गाड़ी के ऊपर। अपना बूस्ट प्रेशर भी सर्विस हो गया है। अब इसको गाड़ी के ऊपर फिटिंग करते हैं। उसके बाद स्टार्ट करके गाड़ी के जो थ्रॉटल बॉडी कैलिब्रेशन होता है उसको करते हैं। फाइनली फिटिंग करने के बाद अपना इंजन देखिए, एकदम साइलेंट इंजन है, स्मूथ। इंजन में हैंकिंग ज़्यादा होता तो उसके बाद अपना थ्रॉटल बॉडी को रीसेट करते हैं, कैलिब्रेशन करते हैं। वैसा अभी अपना पास नौबत नहीं आया है, लेकिन अभी ठीक है। डिस्प्ले पर कोई चेक लाइट नहीं है। चाबी अब ऑन।